आपका नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, केरे की बीमारी, यहाँ तक अगर आपको एलर्जी वाला दमा है, आपके फेफड़ों में बलगम जमा हुआ है तो वो भी ठीक हो जाएगा। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अगर आपको खुश्क खांसी है या तर खांसी है, नज़ला, ज़ुकाम, खांसी होती है, अगर आपका नज़ला आपके गले में गिर रहा है तो इस बीमारी को बोलते हैं केरे की बीमारी। इससे क्या होता है कि आपके सर के, आपके दाढ़ी के, आपके मूंछों के बाल वाइट हो जाते हैं। ये भी पाकिस्तान में बहुत बड़ा मसला है कि केरे की बीमारी का इलाज बहुत सारे अफराद करवाते हैं और उनको फ़ायदा नहीं होता और उनके बाल वाइट हो जाते हैं, मूंछें और दाढ़ी वाइट हो जाती है एज से पहले। आजकल आपने देखा होगा यंग लड़के और लड़कियां जिनके बाल वाइट होते हैं, उसकी वजह क्या होती है कि वो चावल का इस्तेमाल करते हैं, फास्ट फूड, बाजारी चीज़ें ज़्यादा खाते हैं। यहाँ तक कि कराची में मेरा ख्याल है 90% लोग बिरयानी को ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं। तो बाकी चीज़ें आप छोड़ दें। अगर आपने एक हफ्ता इस्तेमाल कर लिया तो आपको इसका इतना अच्छा रिजल्ट मिलेगा, फिर आप जब तक आपकी बीमारी ख़त्म नहीं होगी, आप तकरीबन 2 महीने तक इस्तेमाल करते रहेंगे कंटिन्यू। इसको बोलते हैं काकड़ा सिंगी। ये बहुत मशहूर चीज़ है, खांसी के लिए बहुत अच्छी होती है और दमे के लिए इस्तेमाल होती है और केरे के लिए इस्तेमाल होती है। इसके फ़ायदे तो बहुत ज़्यादा हैं। इसके साथ ये है शहद। आपने इसको अच्छी तरह बारीक पीस लेना है और कप्पर छान कर लेना है। कप्पर छान कर लेना है। अगर आपने ये 50 ग्राम ली है तो इसके अंदर आपने 150 ग्राम आपने शहद मिक्स कर लेना है। ये आपका खमीरा तैयार हो जाएगा। वो खमीरा अगर आपका छोटा बच्चा है घर में, 1 साल का, 2 साल का या 3 साल का, तो एक उंगली लगा के उसके ज़बान पे रखें और उसको चटाएं दिन में 4 से 6 दफ़ा। अगर आप बड़े हैं तो सुबह, दोपहर, शाम और रात को तकरीबन आधा चमचा इस्तेमाल करें। इससे इंशाल्लाह अल्लाह के फजल करम से आपका नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, केरे की बीमारी, यहाँ तक अगर आपको एलर्जी वाला दमा है, आपके फेफड़ों में बलगम जमा हुआ है तो वो भी ठीक हो जाएगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक और शेयर लाजमी करिएगा।